देखिए दोस्तों, देखिए टिक्किया बन रही टिक्का बिरयानी। देखिए इसमें मसाला मिल गया है और ये पक रहा है और आप लोग देखेंगे क्या कितना अच्छा बन रहा है। और मुझे भी समझ नहीं आता है कितना अच्छा बना है, कितना अच्छा बन रहा है। पेस्ट बन गया, उसका पेस्ट बना हुआ है और पेस्ट बन गया है। ये देखिए चावल, राइस, बिरयानी। देखिए ये ढक्कन से बंद हो गया है। ठीक है, हल्दी पाउडर डालती हूँ, चिली पाउडर डालती हूँ, साग डालती हूँ, वाटर डालती हूँ, वाटर डालती हूँ। देखिए पानी बॉयल हो रहा है, आलू भी पक रहा है। रब्बी रब्बी जल्लल्ला माफी क़ल्बी गैरुल्लाह मुहम्मद सल्लल्लाहु ला इलाहा इल्लल्लाह। बहन से बोले उमर, ये तो बता तो करती थी बहन ने जब कुरान पढ़ा दिल के। चिकन का टिक्का तैयार है। वाह वाह, ये तो पहली खाने का। देखिए कितना अच्छा है। ये देखिए राइस जला चुका है। नहीं तो